अरे भाई साहब, खांसी जुकाम की शीशी दे दो यार। खांसी जुकाम की? ये तो शराब की दुकान है। ते बात से मौका है, तुम तो दे दो वो रकबे लाल को। एक बात बताओ, तुम्हें पक्का पता है कि इससे खांसी चली जाएगी? क्यों नहीं जाएगी यार? जब जामे मेरे आजे पराजे चले गए, मेरे पड़ोसी चले गए, तो मेरी खांसी नहीं जाएगी। तुम तो दे दो वो रकबे लाल को। दादा तू मेरा कोपड़ा खराब मत करे, ले। लोग कहते हैं मैं शराबी हूँ।